हेलो दोस्तों, एक ऐसा पक्षी जो कभी जमीन पर पैर नहीं रखता। यह पक्षी वृक्षवासी होते हैं और अक्सर पेड़ों पर रहना पसंद करते हैं। इस पक्षी का नाम है हरियल। यह पूर्णतः शाकाहारी होता है। यह फल, अनाज, फूल और कलियां खाकर अपना गुजारा करता है। यह पानी के लिए भी कभी जमीन पर नहीं उतरता। यह अपनी पानी की पूर्ति फल और पत्तियों पर जमने वाली ओस से कर लेता है। पीले पैर और यह कबूतर की तरह दिखाई देने वाला जानवर 33 सेंटीमीटर तक होता है। यह पक्षी शिकारी की आहट सुन मरने का अच्छा नाटक कर लेता है। दोस्तों, जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें।